तो राम राम सभी भाइयों को, कैसे हो? आई होप सभी अच्छे हो गए। आज हम अरे कहना क्या चाहते हो? लेके आए हैं अपनी दिलों की धड़कन को साथ में, क्योंकि इसमें फोटोज और वीडियोस बनाएंगे, ना कि कोई स्टंट करें, वरना ट्रैक्टर निकालने में भी धुआं निकल जाता है। स्टंट में हम ट्रैक्टर तोड़ना नहीं चाहेंगे, क्यों? ये गलती हम ना भूल कर भी नहीं करना चाहेंगे इस बात से। और इसको लाके देखते हुए बहुत सौ लोगों के जलन सी हुई होगी। ट्रैक्टर तो लेके आया, कुछ ना कुछ तोड़ के ले जाएगा या घर की गालियां खाएगा। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। इससे अच्छा होगा कि वीडियो फोटोज बनाओ, उसी से व्यूज पालो, फेम पालो, पर ना सुन मस्ती है कुछ ना कुछ तोड़ फोड़ करने वाली, वो की अपने नहीं मस्ती है। और ये सब देख के ये आए ट्रैक्टर के लिए। भाई कौन कौन को वीडियो फोटो कराना है? नहीं कराना, बाढ़ में जाओ।